सबको मीडिया फ्रेंड्स को बुलाऊं। आज हमारा यहाँ में एक स्मॉल प्रेस कॉन्फ्रेंस है टू अनाउंस जॉइनिंग ऑफ फॉर्मर एवेले फ्रॉम ब्रह्मा वैली श्री धनंजय त्रिपुरा, जिन्होंने कल अपना रेजिग्नेशन इस्तीफा दिया टू द स्पीकर, ऑनरेबल स्पीकर। आज वो ऑफिशियली त्रिपुरा मोर्चा पार्टी में ज्वाइन कर चुके हैं। विथ मी ऑल्सो इज द प्रेजिडेंट ऑफ त्रिपुरा मोर्चा विजय कुमार रामकौल। यहाँ में हमारे पी एम है फ्रॉम ब्रह्मा वैली राजेश त्रिपुरा, एम डी सी श्री रविंद्र देवर्मा, सुनील देवर्मा, अंशु कुमार त्रिपुरा एंड हमारे विमेन प्रेसिडेंट भी हैं यहाँ में गणेश देवर्मा, और हमारे विमेन टी डब्ल्यू एफ के न्यूली अपॉइंटेड वुमेन प्रेसिडेंट सपना देवर्मा भी यहाँ में है। मीडिया फ्रेंड्स, आपको सबको मालूम होगा कि कल धनंजय त्रिपुरा ने अपना इस्तीफा दिया था ऑनरेबल स्पीकर को, और फॉर्मेलिटी स्क्वेयर होने के बाद आज ऑफिशियली धनंजय त्रिपुरा हैज जॉइन त्रिपुरा मोर्चा। वी वेलकम हिम टू द फैमिली ऑफ त्रिपुरा मोर्चा। धनंजय, हम इनको स्वागत करते हैं एंड आई नाउ गिव द फ्लोर टू धनंजय त्रिपुरा। Give a few words to all of you. इसके बाद you can ask any questions. We will be happy and most welcome to give you the answer. हम भाई धन्यवाद सब को। अपने जाने नाने ज़्यादा आप लोग पॉलिसी पॉलिसी बॉक्स में এবং আমি আইপিসি 2014 থেকে যেমন প্রথম আমার পলিটিক্যাল ক্যারিয়ার আট বছর ধরে আমি আজকে গতকালকে আমি নিজে সিদ্ধান্ত নিয়েছি। এই মুহূর্তে আমাদের রাজ্যে আমাদের দুর্গাগ্রাম সকল অংশের মানুষকে এই আজকে যেহেতু দুর্গাগ্রাম সবাইকে ডাক দিয়েছে দেশের পিপাসা, আমি একজন পিপাসা হয়ে যে মহারাজ আমাদের আমাদের জন্য যে মাথে নিয়েছে আমাদের জন্য লড়াই করছে, আমি ব্যক্তিগত এই পরিস্থিতিতে মহারাজার সহযোগিতা করা এবং মহারাজাদের কাছে এবং মহারাজার সংগঠনে ত্রিপুরা মতের কাছে সামিল হয়ে কাজ করা এবং মহারাজাদের সহযোগিতা করা এটা আমি সেটা এবং জানি সবাই আইপিটি যে বিমান এবং আমাদের মহারাজার যে বিমান ত্রিপুরালেন ভিতর ত্রিপুরালেন আমাদের মহারাজা যে সকলকে আহ্বান করেন যে আমরা সবাই রাজ্যের সার্বিক উন্নয়ন এবং বিভিন্ন ত্রিপুরাশার উন্নয়নের জন্য লড়াই সংগ্রাম করে মর্যাদা নিয়েছে আমরা সবাই, আমি এই মুহূর্তে বিভিন্ন আঞ্চলিক দল থাকতে পারে বিভিন্ন লোক বিভিন্ন কথা বলতেই পারে, আমাদের উদ্দেশ্য হচ্ছে আমাদের মহারাজাকে সহযোগিতা করা এবং মহারাজাকে মহারাজা একা নয় আমরা সবাই ত্রিপুরাশা আছে 12 লক্ষ ত্রিপুরাশা, আমি 12 লক্ষের মধ্যে আমিও এই দণ্ডিতে নামিয়ে এখানে আসি। এই সময়ে মহারাজাকে সাহায্য করা এবং মহারাজা হাতে হাত মিলে আমরা কাজ করার জন্য আমি প্রস্তুতি নিয়েছি এবং স্বীকার করি। এবং আজকে আমাদের আমার সাথে ফোন আমাদের টাইমে মিলেই নেতৃত্ব রয়েছেন, আমি কমসে কম 100 জনের লিডার পেয়েছেন আজকে এবং আগামী দিনে আসবে এবং আগামী দিনে বিভিন্ন দল থেকে আসবে, বিভিন্ন রাজনৈতিক দল থেকে আসবে, শুধু আইপিটি নয়, আমি শুধু রাইমে মিলে থেকে নয় আগামী অন্যান্য তন্ত্র এমএলএ থেকেও পর্ব থেকেও এমপি থেকেও অনেক না অনেকটা কয়েকটা জায়গা থেকে বিভিন্ন দল থেকে আমরা
আইপিটি মহারাজা দলে সামিল হন এবং বিভিন্ন লিডাররা আমার সঙ্গে জড়িত রয়েছেন এবং বিভিন্ন এমএলএরাও রয়েছেন এবং আমাদের মহারাজার যে উদ্দেশ্য নিয়ে এবং মহারাজের যে আইডিওলজি মহারাজের যে মিশন আমরা সবাই সহযোগিতা থাকবো এবং সহযোগিতা করবো হাতে হাত মিলে আমরা তাতে মহারাজার সঙ্গে আমরা সামিল সবাই সব লিডাররা এখন যোগাযোগ করেছেন আপনারা দেখবেন তোমার এটা জাস্ট একটা প্রতিদিন আপনারা দেখছেন বিভিন্ন দল থেকে আসছে এখন আমাদের মহারাজা ছাড়া এই আমাদের রাজ্যের বারো লক্ষ ত্রিপুরা কেউ মুক্তি নেওয়ার মতো আরও কোনো আমি মনে হয় না বিভিন্ন লিডাররা আসে বিভিন্ন আইডিওলজি নিয়ে কাজ করে কিন্তু প্রকৃত লিডার আমরা প্রকৃত লিডার দরকার আইপিটি হয়তো বা 2009 থেকে দীর্ঘ বছর ধরে একটা আঞ্চলিক দল ত্রিপুরা নিয়ে সঙ্গে নিয়ে বিভিন্ন উদ্দেশ্য নিয়ে কাজ করছেন কিন্তু এখন এই মুহূর্তে আইপিটি গার্জেন ছাড়া গড় হয়ে গেছে এবং আইপিটি সেই গার্জেন ছাড়া গড় এবং কতদিন সেই গড়টা টিকবে এটা সন্দেহ আছে বর্তমান মহারাজা যে গ্রেটার ত্রিপুরা নিয়ে যে উদ্দেশ্য নিয়ে মাতে নামছেন আমরা সবাই দেশের ত্রিপুরাশা হিসেবে এবার এই এই মহারাজা যে গ্রেটার ত্রিপুরা যে ডাক আমরা সবাই সংযুক্ত এবং প্রস্তুতি নিয়ে এবং মহারাজার সাথে কাজ করার সিদ্ধান্ত নেওয়ার জন্য আমি আজকে এই সিদ্ধান্ত এমএলএ অস্থায়ী পুষ এসে ত্রিপুরাশা আমি দফায় সব থেকে বড় সেখানে আমি সিদ্ধান্ত নিয়েছি এমএলএ 5 বছর জন্য এবং দফায় সারা বছর জন্য সেই জন্য আমি সিদ্ধান্ত নিয়েছি এবং আগামী দিনে আর কিছু লিটার আসবে আপনারা দেখবেন ধন্যবাদ आप लोग जानते हैं सबसे ज्यादा आईपीएफटी गलत किया आप लोग जानते हैं ये आईपीटी का सबसे ज़्यादा यूथ ग्रुप ने काम किया है 2016-17 जो त्रिपुरा में सरकार आया था उसका हाथ यूथ आईपीटी का उसके बाद 4 साल में आप लोग देखा है त्रिपुरा स्टेट में किया हुआ आज में कंप्लेन जो घर में उधर गार्जियन तो उस घर में कितने दिन रहेंगे वो सोचने का बात है इसलिए मैं अभी महाराजा जो ग्रेटर त्रिपुरा है जो सबके लिए जो स्पेशली त्रिपुरा के लिए जो आदि फाइट कर रहे हैं हम लोग ऐसे त्रिपुरा अभी महाराजा के साथ इसलिए मैं अभी महाराजा के साथ में आया हूँ तो आप लोग जब आईपीएफटी में थे जब 4.5 साल तक त्रिपुरा लैंड के लिए लड़ाई कर रहे थे तो बीजेपी वालों ने आपका साथ नहीं दिया क्या इसके रिगार्डिंग आप लोगों ने देखा है आफ्टर इलेक्शन असेंबली में मैंने बहुत बार कोशिश किया और एक्स एम एल ए बीजेपी में बहुत बार कोशिश किया मेरे एक क्वेश्चन भी है मैंने त्रिपुरा लैंड के लिए क्वेश्चन भी किया वो भी कैंसिल हुआ आप लोग जानते हैं मैं बहुत बार ट्राई किया क्योंकि जिस घर में गाजर नहीं है उस घर में तो उस घर में से इतना दिन नहीं आप लोग देखा है ये और मैं बोलने का कोई जरूरत भी नहीं सब लोग करते আপনারা জানেন আমাদের এনসি দেববর্মা আমি শ্রদ্ধা করি সিনিয়র লোক সেই তো ওখানে অসুস্থ যদি একজন ফাউন্ডার অফ আইপিটি এবং যে গার্জেন তাইলে যদি অসুস্থ তুমি গার্জেন ওই বোর্ড কীভাবে চলবে उसको आप लोग कुछ भी क्यों नहीं कर पाए 4.5 साल और एक बार भी आप लोगों ने असेंबली में उठाया नहीं एक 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 एमएलए के लिए आपने भी
ना मैंने बोला था मैंने क्वेश्चन भी किया था, मेरा क्वेश्चन कैंसिल भी हुआ, मैं उसका फोटो है मेरे पास जो मैंने क्वेश्चन किया है। तो हम लोग ने बहुत बार ट्राई किया है, ये नहीं कि एवेलेबल लोग जो जिस डिमांड को लेकर हम लोग जिस मुद्दा को लेकर हम लोग लड़ाई कर रहे हैं उस मुद्दे का हम लोग कभी रेस नहीं किया, ऐसा नहीं है। हम लोग बहुत बार कोशिश किया ऐसा नहीं, क्योंकि मेरा क्वेश्चन भी कैंसिल कर दिया गया। बीजेपी ने क्लियर बोला है वी डोंट सपोर्ट क्रिप्टो लैंड डिमांड, बट ट्राइबल लोगों के लिए डेवलपमेंट कर रहे हैं और उन्होंने इधर निर्मला सीतारमन ने एक पैकेज किया है 1300 करोड़ का, अलग से अलग पैकेज वो लोग बोल रहे हैं। आप लोग कितने इसको देख रहे हैं, कैसे देख रहे हैं? देखिए हम ये पैकेज पैकेज वाला ये ना बोलने से अच्छा है, पैकेज लेके हम लोग पिपासा कभी मुक्ति नहीं मिलेगी। हम लोग मुक्ति चाहे तो बैठा चिपले चिपलाने के लिए मैन मुद्दा महाराजा जितना भी हम लोग के लिए जो काम कर रहे हैं, तो इसलिए हम अभी पिपरालैन ग्रेटर पिपरालैन अभी महाराजा है गार्जियन हमारा, इस गार्जियन को आप विश्वास करके हम लोग ने फाइट किया है। उस घर में अभी कमजोर हुआ, उस घर अभी विदाउट गार्जियन अभी घर हुआ, तो अगर बात हुआ और फाइनेंशियल बेनिफिट कैसे डेवलप, आप देखें 4 साल में जो रिप्रो में कितना देते हैं, ये तो मेरे अलग से जरूरत का जरूरत है। इसलिए इस एरिया में आप क्यों अगरतला में स्मार्ट सिटी होता है, स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट होता है, तो एडीसी में घूमी लूंगा करो स्मार्ट सिटी वाइज। तो हाल ही में एक मसला सामने आया था कि आपके पास पूरी पार्टी के एक लीडर प्रेसिडेंट चुने गए थे, उसके बाद आपके फाउंडर लीडर के पैकेट से आई एम द वैलिड प्रेसिडेंट, काफी चर्चा भी हुआ था। तो क्या आपको लगता है ये जो इंटरनल टेक ओवर ऑफ लीडरशिप था आईपीएफटी में, क्या ये भी पे रिस्पॉन्सिबल रहा होगा कि आपका आईपीएफटी गार्डियन लिस्ट हो गया? आपको लगता है क्या उसमें कुछ इन्फ्लुएंस रहा होगा? रिस्पॉन्सिबल देखिए आप लोग आप लोग के पास सब लोगों की खबर है, कौन कहाँ क्या कर रहा है, कौन से लीडर क्या हुआ, आप लोग के पास सब खबर है। मैं एक्स्ट्रा बोलने की कोई ज़रूरत भी नहीं है। जो अभी त्रिपुरा में जो सरकार के जो डेवलपमेंट के साथ क्यों लास्ट 26 करोड़ बजट किया है, तो एडीसी में कितना करोड़ दिया? तो इंडिया डेमोक्रेसी का है, यहाँ से इक्वल होना चाहिए, राइट में इक्वल है, सबको इक्वल के डेमोक्रेसी सबके समान है, सबके राइट है। आप अगर तक 100-1000 करोड़ आप बजट कर सकते हैं, एडिशन कुमिल में करो, आप अगर तक में स्मार्ट सिटी आप कर सकते हैं कुमिल में करो। हम लोग पिता सर का जो आइडेंटिटी का वो उसके बारे में गंभीर सोचते हैं।